शुक्र मनाओ कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड ऐसी ना मिले। ये लड़की इनाम जीतने के चक्कर में अपने बॉयफ्रेंड को छोड़ छाड़ के और एक खतरनाक डायन का रूप लेने के लिए तैयार हो जाती है। दरअसल बात कुछ ऐसी है, इसके स्कूल में कंपटीशन होता है और इसके प्रिंसिपल ने बोला है कि जो सबसे तगड़ी डायन बनकर आएगी उसको मैं फुल में से फुल मार्क्स दूंगा और प्लस 10 दिन की छुट्टी भी दूंगा। और इसी के चलते इस लड़की ने अपना इतना खतरनाक मेकअप करवाया जिसे देखकर तो आप भी डर जाओगे, लेकिन आगे देखने से पहले। और आगे इस लड़की ने ऐसा ही बल्कि अपने बच्चों की फिक्र में बूढ़ा हो जाता है। तो आज उस बेचारे बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जो अपने प्यारे पापा के लिए इतना सा करने में भी शर्मा रहा है वो कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ अपने प्यारे पापा के